परसाखेड़ा से जंक्शन तक मालगाड़ी धुआं। परसाखेड़ा इलाके में शनिवार सुबह बड़ी घटना टल गई। दिल्ली से झारखंड जा रही पार्सल मालगाड़ी के एक डिब्बे में अचानक आग भड़क उठी। बरेली जंक्शन पहुंचने से पहले लोको पायलट ने बोगी से धुआं निकलते देख तुरंत कंट्रोल रूम को सूचना दी। सूचना मिलते ही रेलवे अधिकारी अलर्ट हो गए। फायर ब्रिगेड को मौके पर बुला लिया गया। मालगाड़ी को बरेली जंक्शन पर रोका गया और जिस बोगी में आग लगी थी उसे तुरंत ही ट्रेन से अलग कर दिया गया। एहतियातन आसपास का इलाका भी खाली करा लिया गया। फायर ब्रिगेड की टीम ने पानी की बौछार से आग पर काबू पाया। करीब 1 घंटे बाद मालगाड़ी को फिर से रवाना कर दिया गया। अभी आग लगने के कारणों का पता नहीं चल सका है। मुख्य वाणिज्य निरीक्षक इमरान ने बताया घटना सुबह की है और मामले की जांच जारी है।